अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम बनाएंगे जिंजर गार्लिक का पेस्ट। मैंने बराबर लिया है, जितना लहसुन है उतना ही अदरक है। इसको हम पीस लेंगे, ब्लेंड कर लेंगे। ये देखिए हमने पीस लिया है। इसमें मैंने दो टेबल स्पून पानी डाला होगा। अगर जैसे नहीं पीस रहे तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के आप पीस लें, बहुत ज़्यादा पानी भी नहीं डालिएगा। और ये ड्राई है बिल्कुल। इसको मैंने गर्म पानी से धो के इसको ड्राई कर लिया था। ये ड्राई है, ये मैं इसमें निकाल लूँ। ये देखिए हमने पीस लिया इसे, और इसमें मैंने सिरका डाला है तो ये ख़राब नहीं होगा। बस इसमें गंदा चमचा नहीं डालिएगा। तो ये बनाएगा, बताएगा कैसा लगा। और इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।